दोस्तों ये दादी माँ लकड़ी काटने वाली औजार से अपने बाल संवार रही होती है, लेकिन ये आदमी आकर लकड़ी काटने वाली औजार छीन लेती है और दादी माँ को ऐसा वैसा बोल देती है। और ये लड़का एक लकड़ी का टुकड़ा लेकर आता है और इस लकड़ी पर कुछ डिजाइन बनाने लगती है और डिजाइन बनाने के बाद लकड़ी को काटने लगती है। दोस्तों धीरे धीरे करके ये कुछ बना देता है। दोस्तों ये तो खरगोश वाला कंघी बना रहा है, लेकिन आगे होता है कुछ ऐसा कमाल जिसे देखने के बाद आपका होश उड़ जाएगा। दोस्तों कंघी बनाने के बाद ये कंघी ले जाकर दादी माँ को दे देती है और दादी माँ बहुत खुश हो जाती है।